दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक ब्लूटूथ की, जो कि है सैमसंग की तरफ से लिविल यू ब्लूटूथ। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों बताना चाहूँगा, ये मैंने ऑर्डर किया था 2 दिन से पहले। फिलहाल की तरह जैसे कि अमेजन से, फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करता हूँ, तो ये भी मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था 2 दिन से पहले। और इसका प्राइस ऑफर में था, तकरीबन एक्चुअल प्राइस है 2500 रुपये, लेकिन ये मुझे ऑफर में 1199 रुपये पे मिल गया था, यानी कि 2199 रुपये में, यानी कि 2200 रुपये पड़ता था इसका प्राइस जो है। दोस्तों बताना चाहूँगा, ये बेहतरीन चीज़ है। अगर कोई ब्लूटूथ आप ढूंढ रहे हो बजट रेंज में, तो ये आपके लिए अच्छा होगा शायद। तो देखते हैं ब्लूटूथ के बारे में। तो चलिए सबसे पहले बॉक्स को ओपन करते हैं। फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था मैंने, तो इसका पैकिंग जो है इतना अच्छा नहीं था। तो चलिए सबसे पहले ओपन कर लेते हैं। तो देखिए ये ओपन हो गया। इसमें और एक बॉक्स है जो कि प्लास्टिक रैप में आता है, और इसके अंदर एक बिल है फ्लिपकार्ट की तरफ से। यहाँ पे प्राइस जो है 2199 रुपया। तो इसको रखते हैं साइड में, और बॉक्स को भी रखते हैं साइड में। तो दोस्तों ये है मेन बॉक्स की यूनिट, यानी कि इसी में आपको ब्लूटूथ मिल जाएगा। और ऊपर कुछ हाईलाइट दिया गया है, जैसे कि सैमसंग लिविल यू। और यहाँ पे आपको प्राइस मेंशन है तकरीबन 2999, यानी कि 3000 रुपये का प्राइस यहाँ पे मेंशन है। और कुछ हाईलाइट वगैरह मेंशन है, ये आपको बॉक्स के अंदर भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे सील है, पहले इस सील को चले हटाते हैं। तो दोस्तों देखिए ये है, निकल के आया है पूरा यूनिट, यानी कि पूरा ब्लूटूथ, और बॉक्स के अंदर कुछ नहीं है। तो अगर बात करते हैं मेन बॉक्स की, तो इसमें आपको एक पहले यूज़र गाइड मिल जाएगा, जो कि बहुत मोटा सा है। तो मैं पहली बार देख रहा हूँ किसी प्रोडक्ट के साथ मिल रहा है। तो इसको रखते हैं साइड में। तो बाकी बात करते हैं, इसके अंदर आपको ईयर टिप्स मिल जाएगा, ये एक और ये 2, और इसके साथ साथ ये भी 3, यानी कि कुल मिलाकर इसके साथ ये जो आता है 4 आपको मिले। इसको हम निकालते हैं। दोस्तों ये है पूरा ब्लूटूथ, जो कि लिविल यू यहाँ पे लिखा है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो ब्लूटूथ है ये बहुत अच्छा है। इसका रिव्यू आप देख सकते हो फ्लिपकार्ट में जाके। अगर कोई बजट रेंज में ब्लूटूथ आप ढूंढ रहे हो, यानी कि अच्छा ब्लूटूथ और ब्रांडेड हो, तो वो ये सैमसंग की तरफ से आपको ये मिल जाएगा, इसका कम प्राइस वाला। तो इसका जो बिल्ड क्वालिटी है बहुत प्रीमियम है, यानी कि बहुत प्रीमियम लुक के साथ साथ भी आपको यहाँ पे अच्छी तरीके का प्लास्टिक यूज़ किया है। दोस्तों ये जो टिप्स है ना, ये बहुत अच्छा लग रहा है, यानी कि एप्पल आईफोन में जो ये टिप्स वगैरह है, ये इसी तरह का बिल्कुल है। दोस्तों बताना चाहता हूँ, यहाँ पे आपको साइड में एक मिल जाएगा ऑन अप का बटन। आप इसी तरह इसको ऑन भी कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको बात करते हैं, तो यहाँ पे आपको एक पॉज और म्यूजिक पॉज और बटन मिल जाएगा, जैसे कि म्यूजिक चालू करने की और बंद करने की म्यूजिक भी मिल जाएगा इसके साथ साथ। तो अगर बात करते हैं पूरा ब्लूटूथ की, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा साइड में एक माइक्रो यूएसबी चार्जिंग पॉइंट, यानी कि इसके थ्रू आप चार्ज कर पाओगे ब्लूटूथ की। तो इस साइड में बात करते हैं, तो इस साइड में आपको मिल जाएगा ऑन अप करने की बटन, वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन की बटन भी मिल जाएगा इसके साथ साथ। और दोस्तों बताना चाहता हूँ, जैसे ही आप इसको ऑन करोगे ना, तो ऑन करते ही आपको यहाँ पे एक लाइट ब्लिंक करेगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे लाइट ब्लिंक कर रहा है। तो ये टिप्स, सारे टिप्स आप यूज़ कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं। अगर ये अच्छा नहीं लगा तो ये टिप्स यूज़ करोगे। चारों टिप में से कोई टिप्स आपको अच्छा लगा तो आप इसको यूज़ करोगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और इसका बैटरी बैकअप की बात करते हैं, तो दोस्तों जैसे कि कंपनी बताया है, इसका बैटरी बैकअप तकरीबन 500 आवर्स, यानी कि 500 आवर्स स्टैंड बाय टाइम, यानी कि इसको अगर आप ऑन करके इसे रख देते हो तो ये आपको 500 घंटे तक चार्ज कर सकता है, यानी कि बैटरी बैकअप दे देगा। अगर आप इसको सिंगल चार्ज में यूज़ करना चाहते हो, सिंगल चार्ज में यूज़ करते हुए भी आपको 3-4 दिन की बैटरी बैकअप दे देगा। लेकिन कंपनी क्लेम करता है कि आपको 7-8 घंटे की बैटरी बैकअप दे देगा, अगर आप कंटिन्यूसली म्यूज़िक और कोई वीडियो वगैरह देख रहे हो इसके साथ साथ। दोस्तों ठीक है, ये थी बातें इस ब्लूटूथ के बारे में। अगर ड्यूरेबिलिटी की बात करते हैं, तो यहाँ पे आपको रबर की मेटल दिया गया है, तो आप देख पा रहे हो कैसे फ्लेक्सिबल है। तो मैं तो इतना अच्छा नहीं कह पाऊँगा जब तक यूज़ नहीं किया हूँ। तो यूज़ करने के बाद आपको बताऊँगा कैसा है इसका, और कैसा इसका फीचर है, और क्या क्या इसमें डिमेरिट और मेरिट है, क्या क्या प्रोस एंड कॉन्स है। तो ये सारी विषय में हम बात करेंगे। तो दोस्तों ये थी सारी बातें इस ब्लूटूथ के बारे में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों से शेयर भी कीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह की वीडियो रोज़ लेकर आता रहता हूँ। तो फिलहाल के लिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो पे। सी यू, बाय।